नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जेके और आप देख रहे हैं टेक्निकल बोली। दोस्तों, अगर आप अपनी टिकटॉक की वीडियो को अपने मोबाइल की रिंगटोन में सेट कर पाएं तो कैसा रहेगा। जी हाँ दोस्तों, आज मैं कुछ इसी तरह के ऐप के बारे में आपको बताने वाला हूं जिसके थ्रू आप अपनी टिकटॉक की वीडियोस या किसी भी प्रकार की वीडियोस को अपने मोबाइल की रिंगटोन में सेट कर सकेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई भी व्यक्ति आपके पास कॉल करेगा तो आपकी रिंगटोन की जगह वो वीडियो प्ले होगा, तो ये आपको देगा एक काफी कूल इफेक्ट। तो दोस्तों देखते हैं क्या है ये ऐप और किस तरह से काम करता है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं और उसमें सर्च करते हैं VYNG विंग वीडियो रिंगटोन ऐप्स। ये देखिए, तो 12 MB का ये ऐप है, इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। ये ऐप इंस्टॉल हो रहा है दोस्तों। और इस ऐप को कर लेते हैं हम ओपन। इस तरह का दिखता है ये लोगो। यहाँ से कर लेते हैं गेट स्टार्टेड। आप अपनी किसी भी आईडी के साथ इसे सिंक कर सकते हैं। मैं जीमेल की आईडी के साथ इसको सिंक करूँगा। ये मैं एक जीमेल की आईडी ले लेता हूँ दोस्तों। अब अपना मोबाइल नंबर आप डालेंगे, जिस मोबाइल पर OTP आएगा यहाँ पर आप OTP को फीड कर देंगे दोस्तों। ये OTP आ गया है। अब मैं ये OTP डाल देता हूँ, इसको कर लेंगे वेरीफाई और ये सक्सेस हो गया है। यहाँ पर ये मांगता है कुछ परमिशन, तो हम यहाँ पर कर देते हैं इसको अलाउ। ये हमने अलाउ कर दिया है, इसको कर देते हैं जनरल परमिशन को भी ओके। कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आता है दोस्तों। इस ऐप के थ्रू आप किसी भी वीडियो को अपनी रिंगटोन में सेट कर सकते हैं। कोई भी व्यक्ति अगर आपके पास कॉल करेगा तो रिंगटोन की जगह वो वीडियो प्ले होने लगेगा। आप चाहें तो अपने मोबाइल में जो पहले से वीडियोस हैं उनको भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या कोई नई वीडियो बनाकर भी आप उसको रिंगटोन की तरह यूज़ कर सकते हैं। मैं एक टिकटॉक की ही वीडियो इसमें ले लेता हूँ आपको दिखाने के लिए। दोस्तों ये वीडियो है, इसको मैं ऐसे सेट कर लेता हूँ। ये रिंगटोन सेट हो गई है दोस्तों। आप चाहे तो इस ऐप के थ्रू आउटगोइंग कॉल में भी रिंगटोन सेट कर सकते हैं। अब मैं अपने मोबाइल पे एक कॉल कर आपको दिखाता हूँ। दूसरे मोबाइल की सहायता से मैं इस पर कॉल करता हूँ। आप देखेंगे कि जो वीडियो मैंने सेट करा था वो यहाँ पर प्ले होने लगा है। देखिए दोस्तों, अब मैं यहाँ से ये कॉल रिसीव नहीं करता हूँ, कॉल एंड कर दिया है मैंने। तो दोस्तों इस ऐप के थ्रू आप लगा सकते हैं अपनी रिंगटोन में वीडियो को। बहुत ही आसान ऐप है दोस्तों। तो देखा दोस्तों आपने कितने कमाल की ये ऐप है। ये अपने फ्रेंड सर्कल में टशन मारने के लिए काफी बढ़िया ऐप है, काफी कूल इफेक्ट देती है। जब रिंगटोन की जगह पे आपका टिकटॉक का वीडियो प्ले होने लगता है तो काफी अच्छा इफेक्ट देती है। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। तो ऐसे ही कुछ काम की वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए टेक्निकल बोली। जय हिंद दोस्तों। जगाड़ लाके पट गुड़िए